दावत करो मेरी, लेकिन ज़्यादा तकलीफ़ ना करो, मेरे लिए तो बस बिरयानी ही काफ़ी है। जिस दिन बिरयानी पके उस दिन तो सारे घर की फ़िज़ा ही बदल जाती है। सब घर वालों की नज़रें पतीले पर, जैसे इसके अंदर कोई ख़जाना छुपा हुआ है। वो एक बंदा जो डाइट पे होता है वो बोलता है मैं तो थोड़ा सा टेस्ट ही करूँगा, पर थोड़ा सा टेस्ट पूरी 2 प्लेटों में बदल जाता है। गपशप भी होगी, साथ बिरयानी भी बनाते हैं। एक पैन में तेल गरम करें, बारीक कटी प्याज शामिल करें। हसनैरी हो जाए तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालें और साथ ही चिकन डालकर अच्छी तरह से भूनें। जब कलर चेंज हो जाए तो इसके बाद इसमें टमाटर, रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, बिरयानी मसाला, कोरिएंडर पाउडर और ज़ीरा पाउडर डालकर अच्छे तरीके से इसको भूनें। 8-10 मिनट भूनने के बाद इसमें योगर्ट शामिल कर दें और जब ऑयल सेपरेट हो जाए तो चिकन को अच्छी तरह से भूनें और इसमें ड्राई प्लम भी शामिल कर दें। 4-5 मिनट भूनने के बाद चिकन तैयार है। अब पानी उबाल लें, इसमें नमक, करी लीव्स, लौंग, दालचीनी और थोड़ा सा लेमन जूस शामिल करें। उबाल आने पर भीगे हुए चावल डालकर 90% तक चावलों को उबाल लें। अब बारी आती है लेयरिंग की। पहली तह में थोड़ा सा तेल डालें ताकि चावल नीचे न लगें। फिर एक तह चावल, एक तह चिकन, सेम इसी प्रोसेस में दोबारा रिपीट करें और लेयरिंग के दरमियान थोड़ा थोड़ा बटर भी डालें ताकि चावल सॉफ्ट बने। और आखिर में जर्दा रंग डालकर पुदीने के पत्ते, तली हुई प्याज, नींबू डालकर दम दे दें। 25-30 मिनट दम दे दें। अब ढक्कन उठाएं और देखें वो रंग, वो भाप, वो खुशबू। ये सिर्फ खाना नहीं, ये मोहब्बत, मेहनत और मसाले का मुश्तरका शाहकार है। तो चलें, आपकी मज़ेदार सी बिरयानी तैयार है। खाएं और दुआओं में याद रखें।